जैसे हमारे स्वास्थ्य मंत्री हो गए, इनको समझ नहीं जाता। के विश्नोई हो गया, कन्हैयालाल हो गया, बेडम हो गया, ये सिर्फ टाइम पास करना है। स्वास्थ्य मंत्री जी की लॉटरी लग गई, अगर आरएलपी नहीं लड़ते तो 40,000 से हारते, फिर उसी तरीके से आरएलपी के लड़ने से इनको फायदा मिल गया। सबके भाग्य की अपनी अपनी बात है, लेकिन चूंकि नागौर से आते हैं इसलिए मैं उनको कहना चाहूँगा कि आप अपना करंट देखें। हाँ, भूल जाते हो आप, ये सही है, तो आप भूल जाते हो। दूसरा, आप बिजनेस बहुत बड़े देश के अंदर, आपको याद नहीं रहता, तो छोड़ो फिर राजनीति, क्यों कर रहे हो आप, बताओ ऐसे। और राजा महाराजाओं को तो पॉलिटिक्स में आना भी नहीं चाहिए, क्योंकि राजा महाराजा तो राजे महाराजे हैं, उनको क्या करना पब्लिक से।